अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो देखिए आज मैंने बनाई है चिकन में बिरयानी। तो मैंने बना के देखी तैयार कर ली है। मैं आपको दिखा दूंगी कि मेरी बिरयानी कैसी बनी है। तो देखिए ये मेरी बिरयानी बनके एकदम से तैयार है चिकन वाली। तो आप कमेंट में जो बताइएगा चिकन की बिरयानी किस किस को पसंद है। मुझे और मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद है। तो दुआ में याद रखें, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज।